Good evening, everyone. It's lovely to bring in the good weather with an algebra evening and to see all of you here. Of course, you know, recently I've been forgetting to remember all the other ladies who host you. And there's Nina, Ritu, Anjali, and Shuli, who joined Payal and me in welcoming all of you here today. In many ways, both Abhinav and Kailash really are bound by one common thread. As Payal said, it's obsession. And we've been having a lot of conversations about politics and economics and, you know, a whole host of other things. But this really is about passion. It is about the search for human excellence and the battle with the mind that is required for anybody to reach the level of excellence that brings them into our notice. Kailash Kher left home when he was 13 years old, driven by this idea that he was born to sing. But he came from a family that believed in singing, but they did not want him to be a singer. And he went away to Delhi and spent many years being everything except a singer. He was even an exporter. And then he finally decided to go to Bombay. And today he's somebody who's played in over 800 concerts, sung over 300 songs. And we're all familiar with that Kailash Kher brand. But what it took to become the Kailash Kher brand is a lot of pain, a lot of self-belief, and a very, very hard and long journey. And today to talk to us about that, I hope he's here, because he was supposed to get out of his room at 7:15, and I'm not sure he has. Where is he? Okay. And I first met Kailash when he was at the start of his career, and that is the special quality about him, that today when he's wanted across the world, it took one phone call to Kailash to ask him to come, and he was ready to really live out the language of friendship. So ladies and gentlemen, to share both friendship, excellence, and passion, Kailash Kher. Hi, Shoma. Thank you so much. So good to see you. मैं आप सबको नमस्ते करता हूँ और मैं दिल्ली का ही हूँ तो दिल्ली में जब जब आता हूँ तो बस ऐसा लगता है जैसे फैमिली में आया हूँ तो वही मोमेंट रहेंगे आज भी. इनफैक्ट कैलाश, ये दिस इज़ अ गुड प्लेस टू स्टार्ट कि मैं कह रही थी कि आप 13 साल के थे जब आप घर छोड़ के दिल्ली आए संगीत की ओर. तो आपको क्या हुआ था, आपसे क्या प्रेरणा हुआ कि आप घर छोड़ के दिल्ली आए? आपके अंदर क्या, आपको आपको पता था कि एक ऐसे हुनर है, एक ज्वाला है संगीत आपके लिए, कि कुछ घटना हुई जो आप जिससे आपने घर छोड़ के दिल्ली आए? आप कुछ बताएंगे कि ये शुरुआत कैसे हुई? मैं शोमा दिल्ली का ही हूँ तो दिल्ली से कहीं बाहर. Sorry, I just wanted to ask, is the sound all right for all of you? Okay. All of you all can hear this properly. Thank you very much. मैं दिल्ली का ही हूँ. मयूर विहार बहुत ही अच्छी DDA फ्लैट्स की एक जगह है और उसी के बाजू में ईस्ट विनोद नगर भी है. तो हम लोग मेरे जन्म के पश्चात मेरे पिताजी यहाँ शिफ्ट हुए. विनोद नगर ईस्ट एक जगह है और मैं क्योंकि थोड़ा बचपन से ही कहते हैं या तो आप जैसे भी होते हैं, थोड़े डिफरेंट होते हैं, थोड़े अलग होते हैं, तो पता लगने लगता है बचपन से ही. कभी आपको पता लगता है, कभी आपके पेरेंट्स को पता लग जाता है. बस ये थोड़ा सा एक डिफरेंस हो जाता है ज़िंदगी में. मुझे गलती से पता लग गया था कि मैं या तो कुछ डिफेक्टेड पीस हूँ या फिर थोड़ा डिफरेंट हूँ, हो सकता है. यू नो आई माइट बी अ वेरी यूनिक पीस एंड यू नो सेंट फॉर अ ट्रायल ऑन अर्थ. And maybe, you know, people just captured me and kept me here. No, man. We don't want to send you for even making copies. So that way, maybe I am unique. Hota kya hai jab aap thode se duniya mein alag jo hote hain, wo zyada tar galat hote hain. Yaad rakhiyega. Maine apne bacche se ek baar bola, bete, left hand se mat khao. Usne mujhse pucha, why? Why, papa? मेरे पास जवाब नहीं था. नहीं बेटा, गलत है. मतलब जिन चीजों का हमको पता नहीं होता
वो चीजें हम गलत कह के टाल देते हैं. जो लोग हमारे दरमियान, जो भी दुनिया में लोग डिफरेंट होते हैं, वो हमको लगता है वो गलत हैं, उल्टे हाथ से खाने वाले गलत हैं. वैसा ही मैं था. बचपन से मैं थोड़ा अल्लड़ था. मैं 5 वर्ष का था, बातें लेकिन मैं 17 वर्ष की करता था. मैं 5 वर्ष में ये गाता था, 5 बरस की मीराया लाडली हो, सखियों में खेलन जाए री सुन राणा बाई, खेले तो पाया री मीराया कांगना हो जी. हम ये गाते थे. अब सब ये सोच के हैरान हो जाते थे शोमा कि ये क्या गाता है, व्हाट काइंड ऑफ सिंगिंग ही डज यू नाउ. तो पीपल यूज टू बी सरप्राइज्ड द मोमेंट आई यूज टू ओपन माई माउथ. वेरी फिलोसॉफिकल टॉक्स आई यूज टू टॉक. तो सबको वो पचता नहीं. दुनिया में जो भी अलग है लगता वो सबको गलत है, और हद से भी आगे है जिद मेरी, और वो भी मुद्दत तलक है. मैं बहुत जिद्दी हूं, मैं पागल हूं बचपन से, थोड़ा अल्लड़ हूं. बस वही एक होता है वैरागी मन, जो फिट नहीं होता. लगता है कि ये फिट है लेकिन वो मिसफिट होता है. मैं वो था. वैसा होना थोड़ा एक रिबेलियस कर देता है आपको, और जब आप रिबेलियस हो जाते हैं तो पिटते हैं आप. दिल्ली जैसी जगह में मोहब्बत भी पीट के होती है. तो वो सब होता गया. और मैं क्योंकि फिर जैसे घर छोड़ा तो मैं ये छुपाने लगा, क्योंकि ज़्यादातर लोग आर्ट को, स्पोर्ट्स को हमारे देश में सीरियसली नहीं लेते अपने बच्चों के लिए, और यदि लेते भी हैं तो एज अ हॉबी उनको बोला जाता है कि या परस्यू इट एज अ हॉबी, बट यू नो यू नो. तो मतलब आपके दिमाग में डाउट्स जरूर डाल दिए जाते हैं जब भी आप अपनी पैशन को फॉलो करना चाहते हो. मैं आपको बताता हूं, मेरी ऑब्जर्वेशन है, इस दुनिया में ज्यादातर लोगों के शौक जो होते हैं वो जुनून से बढ़ के होते हैं, तो वो बात अलग हो जाती है. जिन लोगों को मैंने फॉलो किया है अपने जीवन में, और कुछ लोगों का पैशन भी बस फैशन है. या दैट्स माय पैशन. भाई कितने चढ़ा लिए पहले बता. तो अभी हो क्या रहा, ये रहा है कि उस वक्त की जो पागलपन था हमारा, ये था ज्यादातर लोग हंसते थे. सो व्हाट एल्स डू यू डू. संगीत, म्यूजिक, सिंगिंग जो है ये मनोरंजन की चीज है इस दुनिया में लोगों के लिए. तो देर इज नो रिस्पेक्ट एंड देर इज नो वैल्यू फॉर इट अनलेस यू बिकम अ बिग नेम. दैट्स द आयरनी अबाउट आर्ट इन आर कंट्री बेसिकली. तो उस वक्त तो और भी ज्यादा था. तो मैं हूं तो अकेला, अलग रहता हूं, कमाता हूं, कुछ कुछ ऑड जॉब्स करता हूं, अपनी स्टडी करता हूं, और उसके बाद म्यूजिक जो मेरे अंदर जुनून है वो मैं छुपाता हूं, वो बताता नहीं हूं. किस तरह नहीं बताते, जिस तरह आपको अगर इश्क हो जाए, इफ यू आर इन लव विद समवन यू हैव टू हाइड इट. मोस्ट प्योरेस्ट थिंग्स ऑफ ऑन अर्थ यू हैव टू हाइड. दुनिया की जो भी समझ लीजिए सेक्रेड थिंग है, जो भी अल्टीमेट एक्सटेसी, सच्चाई जिसमें आपको डिवाइन प्लेशर मिलता है, वो आपको छुपा के करना है दुनिया में. देखिए झूठ बोलना पड़ेगा अगर सच की राह चुननी है तो. तो एक चीज बताइए कैलाश, जब आप दिल्ली पहुंचे तो आप. मैं दिल्ली ही पहुंचा. हाँ, दिल्ली में ही था. हाँ, दिल्ली में. और आप... मैं धक्के खाता रहा फिर मैंने. तो आप घर क्यों छोड़ा, अगर आप दिल्ली में ही थे तो? हाँ, आप घर क्यों छोड़ा? नहीं, दरअसल जब आपके विचार मिलते नहीं है तो 2-4 बार आपका कुटावा चढ़ता है. तो आप छोड़ के गए? तो एक बार कुटावा इतना अच्छा चढ़ा कि हम जिद्दी हैं थोड़ा, तो हम अब रहेंगे ही नहीं यहाँ. बस तब से हम हट गए. तो आप कहीं लिखे हैं कि आप दुखों का पुत्र है, कि आपको मुसीबत ने पाला है. तो ये फेज में आपको क्या क्या मुसीबत मुकाबला करना पड़ा? देखिए जी, इस वक्त आप गा पा रहे थे कि कोई आपको मौका नहीं दे रहा था, वो जो 14-15 साल जो आप दिल्ली में भटक रहे थे तब. मैं आपको ये भी बता दूं शोमा, बड़ी खुशी की बात है कि आज इतनी प्यारी
टॉक शो पे मुझे बुलाया गया है. अलजेब्रा बहुत ही प्यारा नाम भी आपने रखा है. मुझे लग रहा था मैं ज्योमेट्री से आया हूँ, यहाँ अलजेब्रा है. और मैं ये दिल्ली है जी, दिल्ली आपको वो बना देती है जो आप कहीं नहीं बन सकते. वो दिल्ली बनाती है, दिल्ली की ट्रेनिंग आपको ऐसा बना देती है कि आप अंटार्कटिका में भी कोई ना कोई बिजनेस कर लेंगे. दिल्ली आपको इतना काबिल बना देती है, दिल्ली के थपेड़े, दिल्ली के हुनर ऐसा बना देते हैं आपको कि आपके अलावा फिर कोई और नहीं होगा. महफिल में अगर दिल्ली वाला कोई चला जाए तो फिर महफिल दिल्ली वाले की होगी. तो मैं अब आपको बताता हूं कि मैंने क्या किया और क्यों किया. ये दिल्ली ने मुझे क्या क्या सिखाया, कैसे सिखाया. जब आप घर छोड़ देते हैं तो आप अनाथ हो जाते हैं. जब आप अनाथ हो जाते हैं शोमा, तो आपका कोई रिश्ता नहीं होता. जिनका समाज में, सोसाइटी में रिश्ता नहीं होता, दोज हु डोंट हैव अंकल्स आंट्स एंड यू नो ऑल द हैंकी पैंकी रिलेशंस, सो दे आर ऑल अलोन. उनका दो प्रकार से प्रयोग होता है, या तो मिसयूज होता है या फिर बहुत रगड़ होती है. हम उन दोनों के लिए एकदम एक वल्नरेबल स्टेज में थे और अवेलेबल भी थे. तो जिसने जो चाहा गाइड किया, क्योंकि हमें सलाहें मुफ्त में बहुत मिलती थी. तो दो दो तीन तीन साल तो हम ऐसे फालतू में ही टाइम वेस्ट कर रहे हैं. ऐसी मेरी ट्रेनिंग हुई है. तो ये मैं जो दुखों का, देखिए जब आपके कॉन्फिडेंस को तोड़ा जाए, जब आपके आत्मविश्वास की जगह डाउट्स डाल दिए जाएं आपकी लाइफ में, जब आप जिस चीज़ के लिए जीना चाहते हैं उसमें अगर आपको कुचल कुचल के बार बार ये डाउट्स पैदा कर दिए जाएं, यही दुख है. इस दुनिया में दुख इससे बड़ा कोई है नहीं. जब आपका कॉन्फिडेंस बनाने की बजाय पीपल शुड मोटिवेट यू, बट यू आर गेटिंग डीमोटिवेटेड ऑल बिकॉज ऑफ योर टाइम एंड योर फेज एंड बिकॉज ऑफ योर जर्नी. एंड दैट वॉज योर टाइम एक्चुअली. आई हैड टू गो थ्रू ऑल दैट. इट्स नॉट दैट आई एम ओनली अलोन एंड यूनिक ऑफ गोइंग थ्रू दिस काइंड ऑफ टाइम. भारत में मुझ जैसे लाखों हैं जी, लाखों. लेकिन मैं आज भी थोड़ी कामयाबी हो गई है, शुरुआत हो गई है. अभी भी मैं ये निवेदन करता हूँ, आप सब आर्ट के लिए, आर्टिस्ट्स के लिए, म्यूजिशियंस के लिए, स्पोर्ट्स के लिए एक थोड़ी इज्जत देना जी अपने घरों से. ये कोई पड़ोस में मत जाना इज्जत देने. इन योर फैमिली इफ एनी चाइल्ड ऑफ योर्स यू नो have this kind of passion that I want to do paintings, उस पर हंसना मत. बस मेरी इतनी request करना जी, क्योंकि उससे क्या होता है, जिंदगी बदल सकते हैं आप किसी की. किसी को आप कुछ मत दीजिए, बस हौसला दे दीजिए कि हाँ बेटे तुझ में दम है. तो कैलाश, मैं आपको पूछूंगी कि आपको कौन हौसला दिया, पर उसके पहले आपकी पूरी जिंदगी एक टर्निंग पॉइंट में आया जब आपने अल्लाह के बंदे गाए, तो आप प्लीज वो थोड़ा गा दीजिएगा. मैं यहाँ अपनी पूरी स्टोरी को एक नटशेल में बताता हूँ. ये दिल्ली शहर में मैंने लगभग 13 वर्ष की आयु से, 13 या 14 कुछ होगा, क्योंकि कागज पे जो लिखा जाता है तो वो तो एकदम फिगर हो जाती है. उस वक्त तो हमको पता भी नहीं था कि कितनी आयु थी, लेकिन हमने किसी इंटरव्यू में बोल दिया होगा 13. अच्छा 13, चलो. हुआ ये, लगभग 26 वर्ष तक इसी शहर में लगभग हमने 13 या 14 घर तो बदले होंगे जी. मैं दिल्ली के हर कॉर्नर में रह चुका हूँ. ये समझ लेना कि एक जगह है अपने ईस्ट दिल्ली में, लक्ष्मी नगर. लक्ष्मी नगर से लेकर गोल्फ लिंक्स तक मैं रह चुका हूँ. ये ना सोचना जी ये उधर ही उधर रहा, सब इलाकों में रह चुका हूं और सबकी दुम उठा उठा के देखा है. ज्यादातर नर नहीं है, मादा है. नर बने घूम रहे हैं दुनिया में लोग. तो वो थी मेरी ट्रेनिंग. एंटरटेनमेंट सबको अच्छा लगता है शोमा, लेकिन उसके पीछे का दर्द, उसके पीछे की पैशन, उसके पीछे का जुनून, नो वन केयर्स एक्चुअली. जब आप अच्छे दिनों में होते हैं, जब आपकी एकदम लाइफ थोड़ा मस्त
रहती है, सेहत अच्छी रहती है, पैसा भी अच्छा आता है और आपकी 54-26 पैसे में चल रही हैं दे धड़ाधड़, तब आपकी जो नियत होती है वो अलग होती है। जैसे ही आपके ऊपर थोड़ी सी विपत्ति आती है तो नियत बदलती है, तब हमारे अंदर का देव जागता है, भगवान जागता है मेरे अंदर का। तो वो सब हमको तजर्बे होते गए। मैं यहाँ पर ये छुपाता था, हो चुका था एडल्ट, फुल मैन बन गया था मैन, लेकिन तब तक कुछ कामयाबी हुई नहीं थी। मैं एक्सपोर्ट करता था, मैंने एक कंपनी खोली थी यहाँ पर और अच्छी भली मेरी एक्सपोर्ट भी चल गई थी। इत्तफाकन तब तक मैं छुपाता था लोगों से, मैं म्यूजिक भी करता हूँ। क्यों? क्योंकि मैं और नहीं चाहता कि लोग उस पर हंसें। ओ यू सिंग, व्हाट काइंड ऑफ सिंगिंग यू डू, दैट्स नाइस, आई लाइक सिंगिंग। सो दैट यूज टू पिंच मी लाइक एनीथिंग, बिकॉज सिंगिंग फॉर मी कैन नॉट बी ओनली द पार्ट ऑफ एंटरटेनमेंट, दिस इज द बिगेस्ट मीडियम ऑफ एनलाइटनमेंट फॉर मी। सिंगिंग इज द बिगेस्ट मीडियम ऑफ हीलिंग द वर्ल्ड, हीलिंग द पेन, हीलिंग द सोरो। तो वो वजह से मैं हमेशा से इसको छुपाते हुए चलता था कि ये बहुत कीमती चीज है, इसको आम आदमी को नहीं दूंगा। ज्यादातर दुनिया में आम आदमी है यार, बस दौलत आने से कोई खास बनता नहीं। क्यों? क्योंकि भारत में दौलतमंद भी बहुत गरीब होते हैं बेचारे, मैंने ये देखा। ज्यादातर अमीर, अब तो हम अमीरों से बहुत मिलते हैं, मैं अब आपको हंसी की एक बात बताता हूँ। बहुत हमको वाया कुछ कुछ रेफरेंसेस से कॉल आते हैं, कैलाश जी यू नो माय डॉटर्स गेटिंग मैरिड यू नो इन उदयपुर, सो आई डोंट नो डायरेक्ट कनेक्शंस टू रीच कैलाश खेर, सो यू नो। तो वो वाया हम कहीं ना कहीं, जैसे शोमा के दोस्त निकले, शोमा ने बोले या ही इज अ फ्रेंड, कम ऑन आई विल कॉल हिम। कैलाश ये तो बहुत बड़ी, सुनिए ना अभी आप मुझे उस समाज में डाल दिया जिसको आप मजाक उड़ा रहे हैं। नहीं नहीं मजाक नहीं। तो हुआ क्या कि अब हमको तो सोची थी हमारी दोस्ती बहुत गहरी है। गहरी ही है, आप देखिए। तो शोमा ने कनेक्ट कर दिया। तो जी उनका कॉल किस लिए आया है, यू नो योर फीस इज क्वाइट हाई, इफ यू कैन यू नो लिटिल बिट। तो मुझे मन ही मन क्या लगता है, वाओ भगवान तूने अमीरों के बाद भी हमको अमीर बना दिया, अब अमीर हमसे कुछ कह रहा है और हम उसको कह रहे या इट्स डन, नो प्रॉब्लम्स। तो इट फील्स गुड इस दुनिया में व्हेन यू नो यू कैन डू समथिंग फॉर रिच एंड रिचर, तो डेफिनेटली यू फील मोर गुड। सो दैट इज व्हाट यू नो इट्स नॉट। तो ये दिल्ली है, दिल्ली ने मुझे बनाया है, मैं आपका हूँ, आप मेरे हैं। बस ये है कि जो पनप रहा था उस वक्त तक, जो मैं छुपाता था, किसी को बताता नहीं था, बशर राजे दिली कहकर जलीलो ख्वार होता है, निकल जाती है जब खुशबू तो गुल बेकार होता है। उस खुशबू को मैं बचाए हुए था, बचाए हुए बॉम्बे चला गया। बॉम्बे भी मैं कैसे गया, आप दंग हो जाएंगे। मैं ऋषिकेश में, आखिर मेरा एक्सपोर्ट क्योंकि डूब गया था बिजनेस, कोई मेरा यहाँ पे एक ऑर्डर कैंसिल हो गया। कैसे कैंसिल हुआ, हंसिए, यहाँ कस्टम एक्साइज की हड़ताल हो गई और मैं अपना शिपमेंट सारे कार्टन्स देके फॉरवर्डिंग एजेंट को और ऋषिकेश चला गया थोड़ा मेडिटेशन करने, यू नो लेट मी अनवेल लिटिल बट। तो उस चक्कर में हम गए वहाँ और थोड़े दिन गंगोत्री होके आए। जैसे नीचे आए तो पता लगा यहाँ एक फैक्स आया हुआ है, वहाँ जर्मन में मैं ये भेजता था हैंडीक्राफ्ट शोमा उस वक्त, और वहाँ पर ये टाइम स्पेसिफिक फेस्टिवल था, जैसे यहाँ पे इंटरनेशनल ट्रेड फेयर होता है वैसा कुछ था। और वो हमारा, मुझे लगा कि मेरा माल चला गया हैम्बर्ग, लेकिन वो मेरा माल यहीं अटका हुआ है 15 दिन तक, और उस वजह से सब गड़बड़ हो गया। और ये मेरा सबसे बड़ा ऑर्डर था 3 साल का, जो कि मैंने यू नो ये करके उठाया था। तो उल्टा हो गया, मतलब जो मेरे ख्वाब थे वो सब चूर चूर हो गए, जैसा फिल्मों में दिखाते हैं वैसा हुआ मेरे साथ। और उसके बाद मैं वापस डिप्रेशन में आया, वो सब एक फेज रहा जिंदगी का। उम्र भी बढ़ती गई, थोड़े थोड़े एक दो बाल सफ़ेद भी होना शुरू हो चुके थे। तो फिर ये हुआ कि मैं जिस काम से बचता हुआ आ रहा था वो था मेरे पापा का कर्मकांड, पिताजी का पंडित
होना उससे मैं बचता हुआ आता था लेकिन अंततो गत्वा इन द एंड मुझे वही करना पड़ा और मैं वही सीखने चला गया ऋषिकेश में. बट 27 साल का जब कोई हो जाता है तो कहाँ कुछ सीख पाएगा और वो भी सीखा हुआ हो जो दिल्ली ने इतना कुछ सिखा दिया. अब तो मैं बना बनाया लग रहा था जैसे मैं सीखा हुआ हूँ. अब तो मैं सिखा सकता हूँ, अब क्या सीखूँ. तो मैं वहाँ पर गंगा घाट पर एक आरती होती है परमार्थ निकेतन पे, आप लोगों ने शायद अटेंड की होगी कभी. तो वहाँ मैं गाता था पहले, जो मैं चीज़ें वहाँ गाता था उसमें साधु लोग नाचते थे. तो मुझे लगता था यार एटलीस्ट इस तरह के पागल कुछ तो हैं दुनिया में, ऐसा तो है नहीं. आप क्या गाते थे थोड़ा उसका झलक? मैं उस वक्त भी ऐसी चीजें गाता था, हाथ जोड़ के बोली गवर जाती नो लोक बसाए बस्ती में, आप बसे वीराने में, अजी राम भजो जी राम भजो जी, शिव का वंदन किया करो जी, अगर बम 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 लहरी. जब हम ये गाते थे तो वहां दुशाला खोल खोल के नाचते थे कुछ साधु लोग. तो मेरा कॉन्फिडेंस एक रहा, बेशक द काइंड ऑफ सिंगिंग आई डू आई एम नॉट फिट इन टू एनी जॉनर राइट नाउ, बिकॉज हुएवर यूज टू आस्क मी बेटे क्या फिल्मी गाते हो, नहीं फिल्मी तो हम नहीं गाते, क्लासिकल गाते हो, नहीं वो भी नहीं गाते, फिर क्या गाते हो, मैंने कहा यही तो नहीं पता. तो फिर मेरा ये कॉन्फिडेंस मन ही मन वहाँ रहता था कि यार मेरे टाइप की सोच, मेरे टाइप के लिरिक्स, मेरे टाइप के गाने इस दुनिया में थोड़े और पागल होंगे मुझ जैसे थोड़े से. तो मैं शायद मुझे बॉम्बे जाना चाहिए और एक एल्बम बनाना चाहिए. तब मैं ये विचार लेकर मुंबई गया था. 2002 हो गया था, मैं भी लगभग 29 या 30 का हो गया था, अब मैं 44 का हूँ. और तब मैं वहाँ गया, एल्बम पर मैं काम कर रहा था, जेब में फूटी कौड़ी नहीं थी लेकिन हौसले बुलंद थे. मौका, आपने पूछा था ना मौका कैसे मिला, मौका मैंने आज तक, देखिए ये कोट अनकोट की बात सिचुएशन है, आज तक आप सब इतने प्यारे लोग यहाँ बैठे हैं, परमात्मा ने हमको किसी के पास आज तक भेजा नहीं, ये सब करने के बाद भी, कि जाइए जी हमको कोई ब्रेक दे दीजिए या कोई एक्सीलेटर दे दीजिए, कुछ नहीं, ना ब्रेक चाहिए ना एक्सीलेटर, तू अपना काम कर हम अपना करेंगे. अभी भी वही अकड़, तब भी वही अकड़, क्यों, हम दिल्ली के हैं. नहीं तो कैलाश, आपके अंदर जो आवाज़ छुपी थी वो निकल आया वो पहला गाना से, तो अगर आप वो थोड़ा सा गा के दें और फिर हम आगे बात पहला करते गाना हैं. मैं आपको बताता हूँ, सबसे पहले मुझे एक कमर्शियल जिंगल के लिए कॉल आई, किसी ने मेरी आवाज़ कहीं सुन ली होगी, ऐसे जैसे हम अभी बोल रहे हैं और यहाँ कितने प्यारे लोग बैठे हैं, हो सकता है कोई आपसे नंबर मांग ले कि हाँ मुझे इनसे कुछ काम है. तो इस तरह से हुआ, अचानक एक कॉल आई हमको कि हमको आपसे जिंगल गवाना है. तो मैंने पूछा ये क्या होता है जिंगल, उन्होंने एक्सप्लेन कर दिया. मैं गया और उस डबिंग रूम में उन्होंने फिल्म चलाई, तो ऐश्वर्या रॉय उसमें फिल्म में थी, नक्षत्र डायमंड का जिंगल था. और अचानक उन्होंने हमसे बोला या यू कैन स्टार्ट. तो मुझे थोड़ा ये लगा यार पहली बार गाने आया हूँ विदाउट यू नो टीचिंग, दे आर आस्किंग मी टू सिंग, उन्होंने कुछ सिखाया तो मुझे है नहीं, म्यूजिक कंपोजर पहले सिखाता है ना, लेकिन मुझे कुछ नहीं सिखाया. तो मैं थोड़ा घबरा गया, लेकिन मुझे ये आदत थी कि यार हंसते तो सब आए ही हैं हम पर, एक यहाँ भी चलो चलेगा, अब तो बेशरम हो जाएंगे उल्टे. तो हमने अचानक देखिए वो फिल्म देखकर और शुरू कर दिया. तो मैंने अभी पायल को भी ये बताई थी बात, बॉम्बे में जब आप दिल्ली से जाते हैं मुंबई की कल्चर थोड़ी डिफरेंट है. मुंबई में फालतू बात करने वाले कम हैं. बस अगली बात तो आप समझ ही गए हैं. तो हुआ क्या, अच्छा तो वो लोगों के जब हमने ये गा दिया वन टेक, तो मुझे लगा कि दे डिडंट लाइक बिकॉज देर इज नो एक्सप्रेशन इन देयर फेस एंड ऑन टॉप ऑफ दैट दे आर लुकिंग एट मी लाइक ओके कम.
तो मुझे लगा काम बना नहीं है, अभी एम्बेरसमेंट की आदत हो गई है मुझे, चलो अब वापस। अब मैं निकला बाहर, देन दे केम आउट फ्रॉम कंट्रोल रूम इन दैट छोटी सी लॉबी जैसा, वहां पे बोलते हैं, वाओ मैन, व्हाट अ वॉइस मैन, व्हाट्स योर नेम, वेयर आर यू फ्रॉम, वेयर वर यू टिल नाउ, दिस सिटी नीड्स यू वेरी बैडली मैन, व्हाट अ रॉ वॉइस, व्हाट अ प्योर मैन, व्हाट अ ट्रू ट्रूथ इज कमिंग थ्रू योर वॉइस। तब मुझे लगा वाओ, आई थिंक माय टाइम हैज अराइव्ड, आई हैव अराइव्ड, दैट वाज द मोमेंट। और उसके बाद धीरे धीरे इतने जिंगल्स गाने लगे कि अचानक पीजी से 1 BHK का रेंट हमने ले लिया, और धीरे धीरे बैंक अकाउंट खुलवा लिया, फिर नई जिंदगी शुरू हुई। और परमात्मा ने फिर ऐसा काम किया कि जो जहाज मुद्दतों से खड़ा था पार्क, पहले वो टैक्सिंग पे चलने लगा बेचारा, टैक्सिंग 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 टैक्सिंग। उसके बाद अचानक फिल्मों में भी थोड़े गाने होने लगे, और अचानक प्लेबैक सिंगर का टैग भी आ गया, कैसेट्स एंड सीडीज पर नाम वगैरह भी छपने लगे हैं। तो उसके बाद ये हुआ। तो कैलाश, अब मुझे लालच हो रही है, आप प्लीज जो आपकी सेशन का नाम है अल्लाह के बंदे, उसके बाद तो क्या हुआ कि अल्लाह के बंदे उसके बाद अल्लाह के बंदे आ गया। अल्लाह के बंदे आने के बाद जो टैक्सिंग कर रहा था बिगड़ा हुआ जहाज, वो रॉकेट स्पीड पे उड़ रहा है। 12 साल के करियर में 1000 गाने गा लिए हैं हमने, इन्होंने 300 बताए हैं। ये विकिपीडिया को अपडेट कराना पड़ेगा, विकिपीडिया में गलत है एंट्री। 1000 गाने गाए हैं, मोर देन 1200 कॉन्सर्ट्स कर लिए हैं पूरे वर्ल्ड में, 23 लैंग्वेज में गाया है, 200 गाने हमने लिखे कंपोज किए और गाए हैं, जितने भी तेरी दीवानी, सैया, तौबा तौबा, चांदन में, आज मेरे पिया घर आवेंगे, अलबेलिया, ये सारे गाने जो भी आप सुनते हैं, जिनको भी इतना प्यार करते हैं, वो सब यहीं से उगे हैं और आप लोगों के आशीर्वाद का प्रतिफल है। तो अब आप, तो मैं ये गाता हूँ, अल्लाह के बंदे हंस दे, अल्लाह के बंदे, अल्लाह के बंदे हंस दे, जो भी हो कल फिर आएगा, टूटा टूटा एक परिंदा ऐसे टूटा के फिर जुड़ ना पाया, हो लूटा लूटा किसने उसको ऐसे लूटा के फिर उड़ ना पाया, गिरता हुआ वो आसमां से आकर गिरा जमीन पर, ख्वाबों में फिर भी बादल ही थे, वो कहता रहा मगर के अल्लाह के बंदे हंस दे, अल्लाह के बंदे, अल्लाह के बंदे हंस दे, जो भी हो कल फिर आएगा, सिंग अलोंग, वाह बहुत गजब गाया आपने, बहुत, लेकिन इतने जोर से ना गाना नहीं तो नजर लगेगी आपको। तो कैलाश, इस गाने से आपको एक बहुत ग्लैमरस, जैसे आप अभी डिस्क्राइब कर रहे थे, थोड़ा सा फेक वर्ल्ड, थोड़ा सा ग्लैमरस वर्ल्ड, पैसे, लोकप्रियता, सब कुछ मिलना शुरू करा, इसको आपका गाना का रिश्ता, कुछ बदलाव आया? और आपके लिए गाना का क्या मायने रखते हैं? जब जब भी मैं आपसे बात की हूँ, आप भगवान और आपके बीच कुछ एक कॉन्वर्सेशन है गाना, आप उसके बारे में कुछ बताएंगे? नहीं, मुझे लगता है एक्चुअली जी, मेरे लिए म्यूज़िक इज़ अ वे ऑफ लाइफ है, एक्चुअली जीने का ढंग है, म्यूज़िक इज़ अ वे ऑफ लाइफ। मैं आपको बताता हूँ, जब हम दुखों में होते हैं तब हम सब अच्छी अच्छी बातें करते हैं, अच्छी अच्छी बातें सुननी चाहते हैं। किसी के घर में कैंसर हो गया, मैं जाता रहता हूँ, मैं बहुत सारी एसोसिएशंस, बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशन से जुड़ा हुआ हूँ, इंडोर्स करता हूँ। जब मैं दुखियों से मिलता हूँ तो उनकी एनर्जी अलग होती है, जब मैं सुखियों से मिलता हूँ तो उनकी एनर्जी अलग होती है। जब सुखियों के पास जाता हूँ तो वो पार्टी करते हैं शाम को, तो वो सुनते नहीं है, सिर्फ सुनाते हैं। देखिए अब सुखियों की बात, अभी दो आत्मा, एक ही आदमी के अंदर दो आत्मा है, और म्यूजिक जो है वो हमें बैलेंस्ड रखने की प्रक्रिया बताता है। बस जो बातें आप शब्दों से, ज्ञान से, व्याख्यान से नहीं कह सकते, वो म्यूजिक करता है। म्यूजिक इज अ बिगेस्ट थेरेपी,
Music is the biggest way of life, biggest way of healing the sorrow, the pain, the sadness, the stress. Ye hai sangeet. Sangeet mujhe realize karata hai ki main jo aaya hu mera purpose hoga koi. Tabhi mujhe bhagwan ne bheja hai. Varna kitne log garbh se pehle hi pran tyag dete hain, kitne log garbh tak nahi aa pate, unko aana nahi tha. Lekin yadi hum sab aaye hain तो हम सब का एक पर्पस है इस दुनिया में आने का. बस ये है कि हम कब अवेयर हों. व्हेन डू वी रियलाइज दैट ओ या दिस इज द पर्पस आई थिंक आई एम बोर्न फॉर. तो म्यूजिक इज अ यू नो बिगेस्ट पर्पस फॉर मी. तो कैलाश जब आप यू केम इनटू द इंडस्ट्री और आपको प्लेबैक सिंगर सब लोग चाहने लगा बट यू ऑल्सो स्टार्टेड योर बैंड कैलाशा और उसमें आपका अपना कॉम्पोजिशंस था. तो जिस चीज़ लोगों आपको कोई सिनेमा से जुड़े हुए म्यूज़िक नहीं था वो वाली म्यूज़िक जो आपका अपना म्यूज़िक है वो किस चीज़ पे आज बहुत सारे लोग पॉलिटिकल सिंगिंग करते हैं कुछ स्पिरिचुअल है पर आपकी जो गाना है वो किस चीज़ पे आधारित है और आप फिर आप चुनिए कि जो आपका अपना कैलाशा बैंड की कंपोजिशन से कोई एक गा के सुनाइए. जी मैं मेरा म्यूज़िक जो है यदि मैं उसको थोड़ा इजी बना के बताऊं तो आर काइंड ऑफ म्यूज़िक हैज़ अ स्पिरिचुअल वे ऑफ पुटिंग थिंग्स पुटिंग लिरिक्स पुटिंग एक्सप्रेशंस थॉट्स और जो हमारे स्पिरिचुअल अल्टीमेट लव होते हैं उसको हम सीधा भगवान से जोड़ने लगते हैं वही हमारे यहाँ होता है. लेकिन अगर मैं अमेरिका में जाके इंग्लिश में उसको ट्रांसलेट करूं अपने लिरिक्स को वहाँ भगवान से कोई कनेक्शन नहीं होगा. दे विल ओनली से ओ इट्स रियली यू नो वेरी पैशनेट या इट्स पैशनेट. सो वट एवर इज पैशनेट वट एवर इज अल्टीमेट इट इज़ कनेक्टेड टू गॉड. हमारे यहाँ पे जो भी ज़्यादा अच्छा लगने लगे वाओ इट्स सो गॉडली. तो हमारे यहाँ क्योंकि परमात्मा में आस्था ज़्यादा रखते हैं लोग तो इसलिए हम इस तरह से. लेकिन मैं इससे बचता भी रहा बचपन से कहीं भजन ना बोल दें लोग कहीं जागरण ना बोल दें तो वो फिर उस जॉनर से बचा के हमने इसको कैलाशा जॉनर नाम दिया. और आज कैलाशा जॉनर को जो एस्पायरिंग म्यूजिशियंस हैं नए म्यूजिशियंस हैं बहुत सारे फॉलो कर रहे हैं. पीपल आर राइटिंग दिस काइंड ऑफ स्टाइल ऑफ सिंगिंग दिस काइंड ऑफ स्टाइल ऑफ पोएट्री और इस तरह के साउंड जो हमने बनाए थोड़ा हमने ट्रेडिशनल और कंटेम्प्रेरीज को मिक्स किया और इस तरह के साउंड को बनाया जिसका पहला गाना बना तेरी दीवानी. तेरे नाम से जी लूं तेरे नाम से मर जाऊं तेरी जान के सदके में कुछ ऐसा कर जाऊं तूने क्या कर डाला मर गई मैं मिट गई मैं हो जी हाँ हाँ जी हो गई मैं तेरी दीवानी दीवानी. जब ये मैंने पहली बार गाना लिखा था तो सब लोग ये बोल रहे थे हाउ कैन यू राइट अ सॉन्ग फ्रॉम अ फीमेल पर्सपेक्टिव. तो मेरे पास कोई एक्सप्लेनेशन नहीं होती थी. व्हेन एवर समवन आस्क यू क्वेश्चंस प्लीज डोंट आंसर अदरवाइज यू विल बी ट्रैप्ड यू विल बी such trap that you won't even come out from that whirlpool of questions because ek question jo hota hai wo mind ki upaj hoti hai aur intelligence ki upaj jo bhi hai usse bachna warna aap zindagi ji nahi payenge kyunki intelligence mein aur emotional mein zameen aur aasman ka fark hota hai dimag aur dil ka koi rishta nahi hota jabki ek fit pe baithe hain ek fit ki duri par hain dimag aur dil lekin dimag alag hota hai dil alag hota hai. Whenever someone asks you any question, please say, "Oh, you know it all." आप मुझे बहुत मुसीबत में डाल रहे हैं आज. अब I'm thinking how to speak to you without asking you a question. तो या मैं सच्ची सोच रही हूँ कि एक स्टेटमेंट आपको कुछ बोलूँ बट परेश और नरेश आपकी ज़िंदगी में कैसे आए और आप अभी ये साउंड के बारे में जो बात कर रहे थे कि एक बहुत अलग सा यूनिक सा कैलाशा साउंड जो है वो उसकी बनावट कैसे हुई और ये परेश नरेश मच मोर फंकी टेक और आपकी मैं सूफी भी नहीं कहूँगी पर जो कैलाश की जो आवाज़ है वो मिलाप कैसे हुई.
basically they are a rock band, Bombay Black naam se unka band tha, aur main ekdam sadak chhap tha, to mujhe ye bands aur ye sab ka zyada idea bhi nahi tha. They used to sing English cover songs, to us waqt main dhoond raha tha. मैं क्योंकि यहाँ के म्यूजिशियंस के साथ काम नहीं करना चाहता था, एक जैसा साउंड आता था और वो साउंड लगता था जैसे दलेर मेहंदी के गरीब भाई हों हम, दैट साउंड वाइज. तो मैं उससे बचना चाहता था कि नहीं, वो नहीं, पुअर कजन नहीं बनना मुझे. तो मतलब इसी को तो बचाते बचाते आया हूँ. तो इस तरह से मैं इस साउंड से बच के मुंबई भागा, और मुंबई में भी मैं थोड़ा वो एक टिपिकल साउंड से बचने के लिए मुझे एक जो मेरी इंट्यूशंस बोलती थी साउंड को लेकर भी, तो वो मैं सोचता था कि हाँ मुझे कुछ ऐसा चाहिए जो थोड़ा ट्रेडिशनल भी हो और थोड़ा कंटेम्प्रेरी भी हो, और थोड़ा वो वाइब जिसकी इंटरनेशनल हो साउंड वाइज. और क्योंकि हमारे जो लिरिक्स होते हैं वो बड़े एकदम ज़मीनी होते हैं, बहुत ही गहरे होते हैं और सरल भी होते हैं थोड़े. तो इस चक्कर में वही होता है कि यथा चाह तथा राह, जैसी आप चाह रखते हैं परमात्मा राह भी ऐसी बना देते हैं. तो भटकते हुए प्राणी को दो ऐसे यंग म्यूजिशियन मिल गए, और मुझे उनके साउंड में थोड़ा एक अच्छापन ये लगा कि उनकी अप्रोच थोड़ी नई थी, क्योंकि नए हम लोग सब नए थे, मेरी आवाज़ नई उनके लिए, मेरे थॉट्स नए, और दे ऑल्सो वर क्वाइट इम्प्रेस्ड विद, वाओ मैन नाइस वॉइस, वेरी रॉ वॉइस. तो इस तरह के टोन में मैं भी मन ही मन खुश हो जाऊं कि कुछ तो है बेटा जो इनको भी लग रहा है. क्योंकि जब जेब में आपके पैसे ना हो और आपको इम्प्रेस किसी को करना हो, तो जिससे वो इम्प्रेस हो जाए चुपचाप रहो फिर. और जैसे ही ज़्यादा अंग्रेजी बोलते थे कुछ लोग जब मेरी रिकॉर्डिंग होने लगी, जैसे अंदर ज़्यादा किसी ने तारीफ की, मैन दिस गाय इज गोइंग टू गो वे, यू नो, really, you know, he's going to go long, you know, I'm telling you, mark my words. मैं सुन लेता था, मेरे मन में आता था अच्छा 2000 रुपया एक्स्ट्रा लिखूंगा बिल में. जो ज्यादा एक्साइट हुआ बिल में, मेरे इनवॉइस में 2000 बढ़ते थे धीरे धीरे. ऐसे ही मैंने मसी कागज छुओ नहीं, कलम गयो नहीं हाथ. मैंने कोई ट्रेनिंग नहीं ली, ना बिजनेस की, ना म्यूजिक की, और ना एंटरप्रेन्योर होने की. क्यों? क्योंकि मैं दिल्ली का हूं. एंड टुडे बाय द ग्रेस ऑफ गॉड, टुडे वन इनवॉइस वेंट, यू नो, इन मेनी जीरोस आल्सो. तो तब मैं इतना डर गया खुद का इनवॉइस देख के, माय गॉड ये भी हुआ, किसको गया ये. और हंसी की बात ये है कि मुझे ये भी पता नहीं था कितना बिल, कितना पैसे मांगूं किसी काम के. मेरी जब पहली अल्लाह के बंदे की रिकॉर्डिंग हुई थी, तो विशाल ने मुझे कॉल किया था, पूछा था, सो ब्रदर हाउ मच डू यू चार्ज योर फीस. तो मैंने बोला 50,000. कॉन्फिडेंस देखिए, मतलब बिलल्ले होने का भी एक कॉन्फिडेंस होता है. तो मैंने 50,000 मांगे, तो वो अचानक, व्हाट, हैव यू संग एवर एनी सॉन्ग. मैंने कहा नो, बट मुझे लगता है इतना तो होना चाहिए. तो मैंने फिर थोड़ा माइल्ड होकर उससे कहा कि अगर ऐसा नहीं है तो आप बता दो, इतना वे होता है. गोलमोल हो गया, हम फौरन कन्नी काट गए और दिल्ली का रंग दिखाया. और फिर हमने बोला कितना होना चाहिए, मैन इवन उदित नारायण डोंट चार्ज दैट मच यार, कम ऑन, व्हाट यू आर आस्किंग. तो मैं घबरा रहा हूँ यार, अभी बंद करना ये टॉपिक, ये बता तू कितना होना चाहिए, मन ही मन में ये सोच रहा हूँ. उसने बोला आई थिंक 10,000 विल बी गुड. हाँ हाँ, इट विल बी गुड. मैं ही बोल रहा हूँ, मैं ही इंडोर्स कर रहा हूँ, अभी मैं ही शत्रु हो गया अपना, तब मेरा मित्र था मैं. तो ऐसे मैं धीरे धीरे प्रगति करता गया, और मुझे पता भी नहीं चला कि कब कैलाश खेर दी कैलाश खेर हो गए. इस वर्ष आपके आशीर्वाद से हमको पद्मश्री मिला है. और तो कैलाश, मैं चाहूँगी कि आपका नए एल्बम से भी आप कुछ गाएं, पर उसके पहले आपके माँ बाप ने अब आप पे गर्व रखते हैं, आप उनसे फिर वापस गए जब आप मशहूर हो गए, तो उस चीज़ के बारे में कुछ बताइए. हाँ, तो मैं, क्योंकि देखिए हर बालक की एक ख्वाहिश होती है
कि वो अपने माँ बाप को ऐसे टाइम में थोड़ा और प्राउड फील कराए, उनको अच्छी ज़िंदगी दे। जब आप थोड़ा बेहतर ज़िंदगी जीने लगते हैं, जब आप किसी अच्छे मकाम पे होते हैं, तो हर माँ बाप को अच्छा भी लगता है शोमा। और वो हुआ तो, लेकिन मेरे मम्मी पापा का ऐसा कोई ख्वाब नहीं था। जब मैं अभी रियलिटी शोज़ में जज बन के जाता हूँ, तो मैं ज़्यादातर पूछता हूँ कि क्यों आप इंडियन आइडल बनना चाहते हैं, क्यों आप रॉक स्टार बनना चाहते हैं? Because I want to buy a bungalow for my parents. ज़्यादातर ऐसी वाली सोच लिए हुए घूम रहे हैं धरती पर। None of the, you know, aspiring musician comes to say, to claim that yes, I want to do music. I want to be good music musician. I want to bring good music on earth. कोई भी नहीं बोलता ये, ना किसी को समझाया जाता। दुनिया में संगीत को भी ज़्यादातर ना तो हमने प्रोफेशन माना है, ना इसको पैशन माना है। ये बीच में लटका रखा है, संगीत एंड स्पोर्ट्स। दैट्स व्हाई इनमें दोनों में पॉलिटिक्स घुसी है, दोनों में। इतनी हैरानी की बात है, आज तक भारत में दोनों की डेडिकेटेड यूनिवर्सिटीज नहीं है, ना स्पोर्ट्स के लिए है, ना म्यूजिक के लिए है। याद रखिएगा, ये है हमारा भारत। तो इसके लिए मैं ये बताना चाहता हूँ कि जब भी हम थोड़ा सा इस तरह की दुनिया में जाते हैं, आर्ट में, क्रिएटिव में, तो उसको इस दृष्टि से ज़रूर देखें। यू नेवर नो, कल चल के ये एक यूनिक आर्ट बनकर ये न जाने कितनों का भला करने लगे। और इसके पीछे मैंने एक नई बात देखी शोमा, जैसे हम सब बिजनेस करते हैं, कोई ना कोई प्रोफेशन में रहते हैं, तो वी ऑलवेज रन आफ्टर मनी। याद रखिए जी मैं क्या बोल रहा हूँ, ये आर्ट एंड क्रिएटिव एंड स्पोर्ट्स ही ऐसी चीजें हैं, दे डोंट मेक यू रन आफ्टर मनी। यदि आप डिजर्विंग हैं, यदि आप डेस्टिंड हैं, देन मनी रन्स आफ्टर यू। दिस इज दी ओनली फील्ड जी, याद रखिए ध्यान से। मैं कितने सारे गानों को मना करता हूं, जबकि मुझे अभी भी पैसे की सख्त जरूरत है, क्योंकि मेरा तो घर किश्तों पर है। 20 साल की किश्तें हैं, अभी तो 12 या हुए हैं, तो अभी भी सोचता हूँ 8 और बचे हैं यार, अब तो पद्मश्री भी मिल गई, फिर भी किस्तों पे ही है, फिर भी जिंदगी ऐसी है। तो बाय द टाइम यू क्रॉस 50, योर हाउस इज स्टिल ऑन किस्त। तो रियलिटी इज दिस, मुझे भी ज़रूरत है पैसे की, लेकिन फिर भी ये फील्ड ऐसा है, यदि आप म्यूज़िक की तरफ हैं, यदि आप स्टारगिरी की तरफ ना हो, यदि आप थोड़ा आप बैलेंस्ड हों, तो आपकी सोच में बस म्यूजिक रखिए, आप अपनी पैशन रखिए, बाकी पैसन तो पीछे पीछे चलता रहेगा। तो कैलाश, मैं अभी आपको कुछ और पूछूंगी, उसके पहले आप रंगीले एल्बम से आपका अपना फेवरेट कुछ गाइए प्लीज जी। तो एक अलबेलिया नाम का गाना हमने गाया था, इसमें लिखा था, और श्रेया ने भी गाया है वो। फिर मैं जो दुनिया का चेहरा निहारूं उनको ही पाऊं, पर वो जब भी मेरी ओर देखें चेहरा छुपाऊं। हाँ ख्वाबों में हाँ मेरे खुदा रंग भर रहे हैं, उनका जुनून और मेरी जान एक कर रहे हैं। हाय लुटने में कितना मजा है कैसे बताऊं, देखूं खुद को तो जैसे और है कोई मेरे अलबेलिया तू खेलिया। अलबेलिया कैलाश, तो आप जो भी आप बात कर रहे थे, आपके अंदर एक अकेलापन महसूस होता है कि आप दुनिया पे काफ़ी हंस रहे हो, आप मजाक ले रहे हो, मजाक उड़ा भी रहे हो, तो ये पूरा शहर में
आप जब अकेले थे तो आपके अंदर ये मनोबल कैसे आया, और आपके साथ कोई था आपका, कोई एकदम गहरा दोस्त या कोई जो आपके जैसे जुनूनी कोई थे? नहीं, उसकी ज़रूरत नहीं होती. दरअसल देखिए, जब भी आप किसी पर निर्भर करें, वेन एवर यू सर्च फॉर यू नो शोल्डर फॉर टू क्राई, डोंट डू दैट. दैट्स अ रॉन्ग प्रैक्टिस. मेरी नज़रों में कभी भी आप अपने साथी स्वयं बने. यू ओनली कैन बी योर ओन एनिमी एंड योर ओन फ्रेंड. इस दुनिया में अगर आपने ये साधना साध ली कि कोई और हो नहीं सकता, क्योंकि हर रिश्ता दुनिया में कहीं ना कहीं दूसरे माइंड से चलता है. माइंड कैन बी इन्फ्लुएंस्ड, माइंड कैन बी थोड़ा बहुत यू नो जजमेंटल कभी भी. तो ऐसा आप कभी ना सोचिए, क्योंकि एक रिश्ता होता है माँ का जो अनकंडीशनल होता है. बाकी धर्म ही एक ऐसा है जो होगा अंत में साथी, न पत्नी काम आएगी न बेटा और कोई पोता. मगन ईश्वर की भक्ति में अरे मन क्यों नहीं होता, रहेगा कब तलक मूर्ख यूं ही आलस में तू सोता. होता यही है कि अपने कर्तव्यों के साथ यदि आप जीवन निर्वाह करेंगे तो आपको किसी फ्रेंड की मित्र की बनावटी होने की जरूरत है नहीं. आप ही गुरु, आप ही चेला, आप ही मित्र, आप ही अकेला. सही कहा आपने. तो लास्ट क्वेश्चन कैलाश, कि आप अभी अपना जर्नी के बारे में बता रहे थे, पर अभी आप एक नया चीज शुरू किए हैं कि आप औरों को सपोर्ट कर रहे, जो आपको नहीं मिला, जो आप भटकते रहे, पर आप अब जो नया यंग टैलेंट है आप उनके लिए आप लॉन्च कर रहे हैं. और जावेद अख्तर साहब ने कहा है कि एक अजीब सा शख्स है जो अपने कंपेटिटर्स को अपने आप ही लॉन्च कर रहे हैं. तो ये सोच आप में कैसा पैदा हुआ और आप क्या कर रहे हैं, इसके बारे में आप थोड़ा बताइएगा. मैं बताना चाहता हूँ आप सभी को, आप सब म्यूज़िक को प्यार करते हैं, म्यूज़िक आपको प्यार करता है. किसी के भी घर में, किसी के भी रिश्तेदारी में, दूर दराज में भी कोई भी टैलेंटेड एस्पायरिंग म्यूजिशियन आपको लगता है, हमारे सोशल पेज, हमारी वेबसाइट, इन सब पर आप संपर्क ज़रूर करना. मेरी दृष्टि में मैंने क्या नियम सोचा है 12 साल के करियर में, कि जब आप छक जाएं तो फिर दूसरों को छकाना शुरू करिए. जब आप अमीर हो जाएं तो दूसरों को अमीर बनाइए. जब आप थोड़े बड़े बन जाएं तो जो आपसे कम बड़े हैं उनको बड़े बनाइए. जब आप गड्ढे से निकल जाएं तो जो अभी हैं गड्ढे में उनको उबारिए. दिस इज़ हाउ वी ऑल कैन कंट्रीब्यूट टू द ह्यूमैनिटी. और मेरा नारा है, जब आप पढ़े लिखे हो जाएं तो दूसरों को भी पढ़ाना. ईच वन टीच वन, बस इतना कर दीजिएगा. तो वही, उसी के तहत हमने एक नई ये प्रणाली शुरू की है. किसी गायक ने गायक को कभी लॉन्च किया नहीं था, तो ये मैंने उल्टा काम किया है. मैं गायक लॉन्च करता हूँ, जिनमें सचमुच का जुनून है और सचमुच का हुनर है, उन पे अगर पैसा भी लगाना होता है, नर्चर करना होगा, उनको 2-3 साल की ट्रेनिंग देनी होगी, मुंबई में रखना होगा, बाकायदे ढंग की स्थिति में हम रखेंगे जी उनको. हमने एक एक किराए में ऐसा घर ले लिया, शुरू किया है, हम वहाँ रखेंगे. यहाँ पढ़ो लिखो, ज़रा यू नो पार्टी वाकर मत करना ज़रा थोड़ी देर, क्योंकि तो जब आप चिल्ला खींच रहे हो, व्हेन यू आर गोइंग थ्रू ट्रेनिंग, देन ट्रेनिंग शुड बी मीनिंगफुल. दैट्स व्हाट आवर पर्पस इज. तो इस तरह के जो भी लोग होंगे हम उनके लिए हैं, और यही हमने किया है. नए परिंदे नई उड़ान, ये करके हम दिल्ली में भी हम उसको इवेंट को किया करेंगे. तब भी आप लोगों की ज़रूरत पड़ेगी, तो इस तरह से किया हमने. तो कैलाश, मैं अभी ऑडियंस को आपसे जो भी क्वेश्चंस पूछना है, जो आप मजाक उड़ा रहे थे क्वेश्चंस वाली बातें पे, पर उसके पहले एक लास्ट, आपके जो सबसे फेवरेट कुछ गाना होंगे उनमें से आप एक चुन के आप प्लीज़ एक फेयरवेल के लिए गाइए. तूने क्या कर डाला, मर गई मैं मिट गई मैं, हो जी हाँ जी हो गई मैं तेरी दीवानी, दीवानी तेरी दीवानी, दीवानी. तेरे नाम से जी लूं, तेरे नाम से मर जाऊं. मैं एक चीज आपसे पूछने भूल गई थी कि आप एक वक्त आया था जब आप आत्महत्या करने को तैयार थे, तो अभी आपकी जिंदगी में आप जब रेट्रोस्पेक्टिवली देखते हैं
तो उस वक्त के बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? नहीं, मैं ये बताना चाहता हूँ कि ऐसे बहुत एक्सट्रीम मोमेंट्स आते हैं जब हम कुछ भी अनायास ऐसा करने की सोचते हैं, हमारा मन, ख़ास तौर से हमारा यूथ, क्योंकि हमारे अंदर बाकी सब चीज़ें डेवलप हो रही हैं लेकिन पेशेंस की कमी है, अभी धैर्य कम है, ठहराव कम है, जिसके पास अभाव भी है, चीज़ें कम हैं, जिनके पास पैसे कम हैं, अपॉर्चुनिटीज़ कम हैं, तो भी तीन तीन फ़ोन ज़रूर है उनके पास। तो मैं ये एक जो डिसबैलेंस वाली जो ज़िंदगी है, ये वाली के बजाय हमारे अंदर एक धैर्य होना परम आवश्यक है, वही मैं बोलता हूँ। ऐसे समय पे जब मैं सोच रहा था कि लेट मी किल माई सेल्फ और मैं जंप कर लेता हूँ गंगा में, तो मैं तब सोचता हूँ, तब तो मुझे बचा लिया था किसी ने, मैं निकाल के एक जड़ा भी था कान पे, कि जब तैरना नहीं आता तो अंदर क्यों घुसा था, तो मैंने बताया नहीं, तो डूबना था क्या? मैंने कहा हाँ। उस वक्त तो ऐसे ही बेअकले होते हैं तो उल्टी सीधी जवाब भी देते हैं आप लोग, लेकिन अब मैं सोचता हूँ यार अगर तब मर जाते तो अभी के कैलाश तो किसी को मिलते ना। तो मैं यही इल्तजा सबसे करूँगा, कभी भी कितना भी दुख आए, इतनी हिम्मत मत हारिए कि जिसने हमें बनाया है हम उससे भी विश्वास उठा दें। ऑन दैट नोट कैलाश, आपके सुन के हमें एक चीज़ आज महसूस हुआ है कि इफ़ वन वॉज टू टॉक अबाउट योर लेगेसी तो वो चीज़ है लाइफ फोर्स। हम कह रहे थे कि इस इवनिंग्स थीम इज़ ऑब्सेशन एंड पैशन, और आप इसका एकदम लिविंग सिंबल हो कि वॉट ऑब्सेशन, पैशन एंड लाइफ का जो मज़ा रस लेना है, उसका नाम है कैलाश खेर। सो थैंक यू वेरी वेरी मच फॉर बींग हियर कैलाश, एंड फॉर शेयरिंग योर थाट्स अबाउट म्यूजिक एंड आर्ट। थैंक यू। थैंक यू।